इसमें प्रॉब्लम था 1 नंबर स्लिप, 3 नंबर स्लिप, 2 नंबर में प्रॉब्लम था। इसने पहले गियरबॉक्स बनाया था, 1 महीना में लास्टिंग नहीं किया। इसमें जो ब्रशिंग आता है, ये ब्रशिंग आपका 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर, एक ही ब्रशिंग होता है। 5 नंबर वाला में अलग ब्रशिंग होता है। तो जो इसने फिटिंग किया है, 1 नंबर में 5 नंबर ब्रशिंग फिटिंग कर दिया। तो 5 नंबर गियर ये है। 1 नंबर में 5 नंबर ब्रशिंग फिटिंग कर दिया। प्रॉब्लम इससे था, गियर स्लिप हो जाता था। ये है 1 नंबर ब्रशिंग, देखिए साथ में लेके घूम रहा है, इसका हालत देखिए। प्रॉब्लम यही था। उसके बाद पानी घुसने के बाद सारे प्रॉब्लम वहाँ से निकल गया। पानी हो गया गियर ऑयल, बस गियरबॉक्स ख़त्म। अब इसका हम लोग एक गियर नया है, 2 नंबर गियर नया है, साइकोनाइजर नया है, ब्रशिंग नया है, 1 नंबर नया है। पानी घुसने के बाद सारा ख़त्म हो गया गियरबॉक्स, कुछ भी बचा नहीं इसमें। और पानी कैसे घुसा मैं दिखा लो। ये जो गियर लीवर है, इसका ऊपर में बूट आता है। वो जो बूट उन्होंने लगाया, बूट पूरा फटा हुआ था, उससे पानी घुस गया अंदर में। प्रॉब्लम ये है, हमेशा क्या करना चाहिए, पानी गया गियरबॉक्स ख़त्म। गियर और पानी मिक्स होने के बाद वो मिट्टी बन जाती है। लॉक हमेशा देख लीजिए, लॉक सही जगह पे है। अगर तो 18 बोलेरो ये है आपका। M2DI है, 2016 का गाड़ी है। 2016 का गाड़ी का गियरबॉक्स का हालत देखिए।
5 है, नंबर 5 फिटिंग कर रहा है। हो गया हो गया। बॉल और स्प्रिंग पूरा हो गया, कंप्लीट हो गया आपका टॉप गियर। 3 नंबर, 2 नंबर, 1 नंबर, 5 नंबर हो गया, बैक गियर हो गया, पूरा कंप्लीट हो गया। थैंक यू फॉर वाचिंग।